अगर दो लाइन एक के ऊपर एक चढ़ा दी जाए तो उनके इनफाइनाइट सॉल्यूशन होंगे, मतलब सेम ही लाइन होंगी। जैसे कि 3x + 4y - 9 = 0 और 6x + 8y - 18 = 0। देखा जाए तो सेम ही लाइन है, बस इसका दोगुना ही तो कर दिया है। तो जो पॉइंट पहली लाइन पर होगा वही दूसरी लाइन पर होगा, तो इसलिए इनके अनंत सॉल्यूशन होंगे। तो अगर दो लाइन के इनफाइनाइट सॉल्यूशन है इन दोनों लाइन के, तो तभी पॉसिबल है जब a1 से a2 का, b1 से b2 का, c1 से c2 का रेशियो बराबर हो। इस पे पेपर में खूब लेटेस्ट सवाल आ रहे हैं। मींस का सवाल देखो, m के किस मान के लिए समीकरणों के असंख्य हल प्राप्त होंगे। तो मैंने रेशियो बराबर कर दिया 17/23 बराबर m/299 बराबर 102/138। ये तो बराबर है ही भाई, 23 से चला जाएगा, 23 से कम 23, 23 × 69, 13 की गुणा 17 में करेंगे तो m का मान आ जाएगा 221। बस इतना सा सॉल्यूशन था।